हमारे इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। हाँ, वीडियो को सभी के साथ शेयर करें, कमेंट बॉक्स में एक प्यारा सा कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो बने रहें आपके ही अपने यूट्यूब चैनल ब्लाइंड एंटरटेनमेंट टीवी के साथ। हम गाइस, मैं हूं आपका ही अपना जयांशु। तो आज के सेशन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। वीडियो एडिटिंग के सेशन में हम वीटा एप्लीकेशन में जो आज हमने पढ़ा है क्लास में, उसी के ऊपर हम डिस्कस करने वाले हैं। आज हमने जो वीडियो में डिफरेंट जो साउंड इफ़ेक्ट होते हैं वो किस प्रकार से ऐड किए जाते हैं किसी भी वीडियो में, वो हमने जाना है। तो जिन लोगों ने क्लास मिस कर दी उन लोगों के लिए एक सुनहरा मौका है, आप लोग इस वीडियो को देखकर और आज का सेशन जो मिस हुआ है वो आप सीख सकते हो। तो आइए हम चलते हैं वीटा एप्लीकेशन में। मैं यहाँ पर वीटा एप्लीकेशन ओपन की है। ओपन करने के बाद मैं यहाँ पर न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करूँगा। न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर किसी भी एक वीडियो को मैं उदाहरण के लिए ले लूँगा, है ना। तो कोई सी भी एक वीडियो में ले लेता हूँ यहाँ से। सपोज 0:27 ओके, मैं ये वाली वीडियो यहाँ पर ले रहा हूँ। ओके, अब मैं यहाँ पर करूँगा क्लिक डन पे। यहाँ पर ये बोल नहीं रहा है, बटन बोल रहा है, लेकिन आपको एक निशानी के रूप में बता दूँ, बैक होम ओवरव्यू जो है, तो जो बैक बटन है हमारा राइट साइड, उसके जस्ट ऊपर आपको 0:38 मिल जाएगा आपको। ओके, थोड़ा सा ऊपर आप स्वाइप करो, मतलब थोड़ा सा ऊपर आप उंगली रखोगे तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ। देखो इस पर मैंने यहाँ पर डबल टैप किया है, यहाँ पर ये लोडिंग हो रहा है फिलहाल। ओके, तो ये हमारा इस प्रकार से कुछ इंटरफेस खुल के आया है। अब यहाँ पर आपको देखना ये है बैक होम ओवरव्यू के, हम कहीं भी चलते हैं या फिर हम स्वाइप करते हैं तो हमको यहाँ पर कुछ ऑप्शन देखने होंगे, है ना। जैसे हमारा साउंड वाला जो ऑप्शन है वो हमें तीसरे नंबर पर मिलेगा। ओके, तो मैं यहाँ पर सीधा एक्सप्लोर बाय टच से जाता हूँ। तो ये हमारा साउंड है। ओके, ये फेवरेट है फर्स्ट ऑप्शन, एडिट, फिर साउंड। तो हम साउंड वाले पर क्लिक करते हैं। साउंड वाले पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमारे पास कुछ इस प्रकार से इंटरफेस है, बहुत ही ईजी और बहुत सिंपल। तो सबसे पहले यहाँ पर हमको मिलता है म्यूज़िक। ओके, म्यूज़िक के बाद हमको मिलता है यहाँ पर इफ़ेक्ट्स। ओके, इफ़ेक्ट के बाद हमको मिलता है रिकॉर्ड। तो रिकॉर्ड में हम हमारे कोई भी साउंड क्लिप अलग से रिकॉर्ड कर सकते हैं इस वीडियो में, और इफ़ेक्ट में हम साउंड इफ़ेक्ट लगा सकते हैं तरह तरह के, और म्यूज़िक में हम म्यूज़िक ऐड कर सकते हैं। तो हम इफ़ेक्ट वाले ऑप्शन पर जाएंगे। मैंने इफ़ेक्ट वाले ऑप्शन पर डबल टैप किया है और अब यहाँ पर ऊपर हमको कुछ कैटेगरीज मिली हैं और नीचे रिसेंट यूज़, हमें जो साउंड हमने रिसेंटली अभी जो यूज़ किए हैं वो साउंड मिले हैं। ओके, तो हम पहले वो देख लेते हैं कि हम हमारे पास कैटेगरी कौन कौन सी है। ओके, तो मैं ये जीशू स्क्रीन रीडर को कुछ समय के लिए ऑफ कर रहा हूँ और टॉकबैक के साथ स्विच कर रहा हूँ, ठीक है, ताकि ये जो है ये पढ़ के बताएगा हमें कैटेगरी। ठीक है, ट्रांजिशन का ये इफेक्ट है, इसमें हम जाते हैं तो हमको मिलते हैं इस प्रकार से इफेक्ट। ओके, अब फिर हमको नेक्स्ट यहाँ पे मिलते हैं थिंग्स का, सोचते हुए का इफेक्ट जो साउंड आता है ना। ओके, ये कॉइन्स वगैरह गिर रहे हैं, क्या होगा, ये हमारा जो आइकॉन होता है सब्सक्राइब का, जो बोलते हैं ना कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो और नोटिफिकेशन पे क्लिक करो। ये वेपन का एक है, वेपन पे हमको गन्स वगैरह के साउंड मिलेंगे। ये इस प्रकार से हमको यहाँ पे कुछ कैटेगरीज मिल रही है। ठीक है, अब कैटेगरीज के बाद हमको यहाँ पर रिसेंटली जो यूज़ किए हैं हमने, है ना, ये कुछ इफेक्ट हमको यहाँ पर मिल रहे हैं। लेकिन हम उससे पहले हम हमारी वीडियो में देखेंगे हमको कहाँ पर इफेक्ट लगाना है। 0:0 जय श्री राम गाइस, मैं जयांशु। कैसे हैं आप सभी लोग? आप सभी का स्वागत है आज के न्यू ब्लॉग में। तो अभी हम नीरज भैया के साथ प्रैंक करने वाले। अब मैंने यहाँ पर ये पोज कर दिया है,
फिर इनको कॉल किया है और बोला है कि कुछ मैटर हम थोड़ा सा इसको पीछे करेंगे। 0:08 स्पेस 0 26 0 0 तो अभी हम नीरज भैया के साथ प्रैंक करने वाले हैं। ओके मैंने अभी नीरज भाई मतलब मैं बोलूँगा नीरज भाई के साथ प्रैंक करने वाला हूँ। यहाँ पर मैं साउंड इफेक्ट में डालूंगा कोई सा अच्छा सा। ओके ओके ये वाला हम साउंड इफेक्ट डालने वाले हैं, लेकिन थोड़ा सा इसका आवाज़ हम कम करेंगे। 18% तो थोड़ा सा और हम कम करेंगे। 0%. तो हम जो है कम कर देता हूँ मैं इसको, थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ सॉरी। ओके तो ज़्यादा बढ़िया है। ओके मैं इसको टॉक बैक ऑफ करके मैं स्लाइडर को खिसका देता हूँ, क्योंकि ऐसे में टॉक बैक में क्या हो रहा है ना कि हमको 2 उंगली से शॉर्ट करना पड़ता है, और इसमें क्या होता है 1 उंगली। तो इतना हमारा साउंड बहुत है, ठीक है। अब इतना साउंड रखने के बाद हमको यहाँ पर प्ले स्टेटस व्यू इफ म्यूज़िक यूज, तो हमको इस पर क्लिक करना है और ये हमारा म्यूज़िक ऐड हो गया। अब देखिए सुनिएगा पूरा। ओके जय श्री राम गाइस, मैं हूं जयांशु। कैसे हैं आप सभी लोग? आप सभी का स्वागत है आज के ब्लॉग में। तो अभी हम नीरज भैया के साथ प्रैंक करने वाले हैं। मैंने अभी इनको कॉल किया है, बोला है कि कुछ मैटर हो गया है, तो आप जल्दी से आ जाओ। तो ये साउंड लग गया है। ओके अब हम आगे और एक साउंड ऐड करेंगे। यहाँ पर हम बैठे हैं, यहाँ पर गार्डन में बैठे हैं, आप देख सकते हो। ये हमारे अजय भैया और रमेश भैया बैठे हैं, तो यहीं पर मैंने उनको बुलाया है। अब आ रहे हैं वो थोड़ी देर में। ओके तो अब 2 के बाद हम लगाते हैं उनको, उनके साथ हम प्रैंक करने वाला है, बहुत तगड़ा वाला। हाँ तगड़ा वाला। इसके बाद हम यहाँ पर लगाएंगे, ठीक है। इफेक्ट पर हम वापस जाएंगे और इफेक्ट अब हम यूज करेंगे कोई सा दूसरा। हाँ ये इसको देखते हैं। 8-bit. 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 नहीं हमको साउंड इफेक्ट नहीं If down चाहिए। second thumbnail. Detected. 8-bit. Call. Collab. Expand. हम पहले Giant. कॉल को डिस्कनेक्ट कर देते हैं। Collapsed. Close button. If down second thumbnail. Detected. Text. 8-bit. If down third thumbnail. Detected. Text. Nature. Nature. Food. If up first thumbnail. If down first thumbnail. If down third हम रिसेंटली जो यूज़ किए वो इसी में लगा लेते हैं। ओके देखते Skybra. Hit. Team. If music used. ओके इसको हम लगा देते हैं। ओके बस ऐसे ही मैं एज आ प्रैक्टिकल में आपको बता रहा हूँ, ठीक है। हम प्ले करते हैं। तो ये हमारा इफेक्ट लग गया है। अब लगने के बाद हमको सिंपली यहाँ पर देखिए Collab. Draw. So pause. Stop. देखिए 1000. Help. Navigate. नेविगेट Help. हेल्प, 1080p. ये यहाँ पर आप इसकी वीडियो का वो से उसे Export. अपने हिसाब से कर सकते हैं। अब एक्सपोर्ट पे आपको क्लिक करना है। Saving video. अब 0%. यहाँ पर सेविंग हो रही है वीडियो। ओके 0%. Film frames. Checking the तो video frame. यहाँ पर ये Please सेव do हो not रहा है। close the app तब or तक shut आप the सभी से एक device. रिक्वेस्ट है, Saving video. 3 आप full हमारे stop. इस चैनल के माध्यम से इस वीडियो को देख रहे हैं। वीडियो को देखने के लिए प्लीज़ आप हमारे आपके ही अपने
यूट्यूब चैनल ब्लाइंड एंटरटेनमेंट टीवी को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और हमारी वीडियो एडिटिंग की क्लास कंटिन्यूसली ऐसे ही आती रहेगी वीडियो के माध्यम से। ओके, और हम प्रयास करेंगे कि क्लास को 76%, लाइव भी हम दिखाएं। VPN share bag. ओके, Window अब done. देखिए आप सभी के सामने एक ये इंटरफेस आया है, ये हमारी वीडियो सेव हो चुकी है। अब हम यहीं से या तो इंस्टा पे हमको रील भेजाना है या स्टोरी लगानी है या जो भी हमको करना है तो हम यहीं से डायरेक्ट शेयर कर सकते हैं यूट्यूब पे, फेसबुक पे, है ना, वरना हम डन कर देंगे फ़िलहाल। ओके, अब डन करने के बाद हमारी जो ये वीडियो है हमारी गैलरी में सेव हो चुकी है। मैं आपको दिखाता हूँ इफेक्ट के साथ। ओके, बाहर निकल जाता हूँ पहले इससे। One UI home. Gallery. ओके, मैंने गैलरी पे गया मैं यहाँ Gallery. पर और जो वीडियो हमने बनाई है उस पर मैं जाता हूँ। ओके, ये हमारी वीडियो आ गई है, अब इसमें मैं प्ले करता हूँ। जय श्री राम गाइस, मैं जयाशु। कैसे हैं आप सभी लोग? आप सभी का स्वागत है आज के न्यू ब्लॉग में। अभी हम नीरज भैया के साथ प्रैंक करने वाले हैं। मैंने अभी उनको फोन किया है, मेरे बोला है कि कुछ बेहतर हो जाए तो आप जल्दी से आ जाओ जहाँ पर हम बैठे हैं, यहाँ पर गार्डन में बैठे हैं। बोल। आप देख सकते हैं अब देखिए और रमेश भाई बैठे हैं, तो यहीं पर मैंने उनको बुलाया है। अब आ रहे हैं थोड़ी देर अब यहाँ पर दूसरा इफेक्ट प्ले होगा, देखना। के साथ हम प्रैंक करने वाला है, बहुत तगड़ा वाला। तो इस प्रकार से ये इफेक्ट लग चुका है। सो आई होप आप सभी को आज की क्लास समझ में आई होगी। ऐसे ही क्लास के लिए Stop. बने रहे हमारे साथ। जय श्री राम। Pause.